الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق اور البتہ تحقیق بوأنا ہم نے جگہ دی بنی اسرائیل بنی اسرائیل کو اسرائیل علیہ السلام جو سیدنا یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے ان کے بیٹوں کو ان کی اولاد کو اسرائیل حضرت یعقوب کا لقب ہے علیہ السلام البتہ تحقیق ہم نے جگہ دی بنی اسرائیل کو مبوع صدق سچائی کی جگہ سچائی کی جگہ مبوع جگہ اور صدق سچائی کی جگہ سے مراد یعنی بہترین مقام بہترین جگہ مبوع صدق بہت اچھا مقام ایسی جگہ جو ان کو من پسند ہو اور بہت بڑا اللہ کا انعام ہو یعنی بنی اسرائیل جو فرعون کے ظلم و ستم کی چکی میں پس رہے تھے تو اللہ رب العالمین نے ان کے دشمن کو فرعون کو آل فرعون کو جو ظالم لوگ تھے جو ان پر ظلم کرتے تھے اللہ رب العالمین نے انہیں تباہ و برباد کر دیا سمندر میں غرق کر دیا جس طرح ہم نے پچھلے لیکچر میں پڑھا اور اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو پھر بلند مقام عطا کیا اور فوری نہیں ملا وہ کچھ عرصے کے بعد ملا بنی اسرائیل پہلے وہ صحرا میں بھٹکتے رہے ان کو یہ کہا گیا کہ وہ مقدس سرزمین یعنی فلسطین میں داخل ہو جائیں لیکن انہوں نے مقدس سرزمین میں داخل ہونے سے انکار کیا اور انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اے موسیٰ آپ اور آپ کا رب جا کے لڑو ہم تو یہاں بیٹھنے والے ہیں تو 40 سال کے لیے وہ پھر اسی صحرا میں بھٹکتے رہے بعد میں پھر اللہ نے انہیں شام کی سرزمین بیت المقدس وغیرہ اور مصر میں پھر اللہ نے انہیں بہت بلند مقام عطا کیا اور پھر بنی اسرائیل میں بہت سے نبی اور رسول بھی ہوئے بنی اسرائیل میں سے اور پھر ان میں بڑے بادشاہ بھی ہوئے اور اللہ نے بڑا مقام دیا دین بھی دیا دنیا بھی دی تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اور البتہ تحقیق ہم نے جگہ دی بنی اسرائیل کو مُبَوَّأَ صِدْقٍ سچائی کا مقام بلند مقام یہ صدقٍ سے مراد سچائی کا یعنی بلند مقام قرآن کریم میں کئی جگہ پر جب صدقٍ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کوئی بات کرتے ہیں تو صدقن کا لفظی مطلب سچا مراد اسے بلند مقام تو مبوع مقام اور صدقن سچا یعنی بلند مقام بہت بلند مقام عطا کیا بڑی عالیشان جگہ انہیں عطا کی جیسے سورہ یونس کے شروع میں سورہ یونس ہم پڑھ رہے ہیں اس کے شروع میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ یونس کی دوسری آیت ہے وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا اے اللہ کے رسول بشارت دے دیجئے ایمان والوں کو أَنَّ لَهُمْ قَدَمَ صِدْقٍ تو قدم صدق کا لفظی مطلب ہے سچائی کے قدم اور مراد کیا ہے بلند مقام بہترین مقام یعنی ابھی ہم جو پڑھ رہے ہیں مبوع صدق سچائی کی جگہ یعنی مراد کیا ہے کہ بڑا بلند مقام اب یہاں بھی قدم صدق اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایمان والوں کو بشارت دیں کہ ان کے لیے سچائی کے قدم ہیں ان کے رب کے پاس سچائی کے قدم سے مراد بلند مقام ہے عالیشان مقام ہے ان کے رب کے پاس اسی طرح ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
इसहाक और याकूब के हवाले से अलैहिस्सलाम कि इन दोनों को हमने नबी बनाया, वावाहबना लहुम मिन रहमतिना, और हमने इन्हें अपनी रहमत अता की, वजअलना लहुम लिसान सिदकिन, और बनाई हमने उनके लिए सच्चाई की ज़बान। लिसान ज़बान और सिदकिन सच्चाई, सच्चाई की ज़बान आलिया बुलंद, हमने उन्हें अपनी रहमत अता की और हमने उनके लिए सच्चाई की ज़बान बुलंद हमने उन्हें अदा की। सच्चाई की ज़बान से मुराद ज़िक्र खैर, अच्छा ज़िक्र, लोग उनका ज़िक्र करते हैं तो अच्छे अंदाज से ज़िक्र करते हैं, यहूदी भी, ईसाई भी, मुसलमान भी, हज़रत इसहाक हों या हज़रत याकूब हों अलैहिस्सलाम अजमाईन। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने बनी इसराइल को सच्चाई का मकाम अता किया, यानी बुलंद मकाम अता किया। क्यों बुलंद मकाम अता किया? वो जो उन्होंने मुश्किलात का जो उनको सामना करना पड़ा था, तो उस मुश्किलात का सामना करने पर उन्होंने सब्र किया, अल्लाह ने फिर आखिरकार उन्हें फिर बुलंद मकाम अता किया। वरज़क़नाहुम मिन अत्तय्यिबात, और हमने रिज़्क़ दिया उन्हें पाकीज़ा चीज़ों में से। अल्लाह ने दीनी तौर पर भी उनमें नबी भी बनाए, और अल्लाह ताला ने दुनियावी तौर पर भी उन्हें पाकीज़ा रिज़्क़ अता किया, और बड़े इनामात, बादशाह भी हुए उनमें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़बानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا ہے میری قوم اللہ کی نعمت کو اپنے اوپر یاد کرو، اِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ، کہ اللہ نے تمہارے اندر نبی بھی بنائے، وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا، اور اللہ نے تمہارے اندر بادشاہ بھی بنائے، وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ، अल्लाह ने तुम्हें वो नेमतें अता की जो अल्लाह ने जहान वालों में से और किसी को अता नहीं की। तो अल्लाह ने बड़े इनामात किए थे बनी इसराइल पर, ये तो अल्लाह के इनामात थे जो अल्लाह ने बनी इसराइल पर किए। अल्लाह ने बुलंद मकाम अता किया, अल्लाह ताला ने पाकीज़ा चीज़ों से रिस्क दिया, लेकिन उन्होंने क्या किया आगे से, फमख्तलफु हत्ता जाअहुमुल इल्म, बस नहीं उन्होंने इख्तलाफ किया हत्ता के उनके पास इल्म आ गया। यानी जवाबन जब अल्लाह ने उन्हें बुलंद मकाम अता किया, फिर उनके चुंगल से निजात दी, पाकीज़ा चीज़ों से रिस्क दिया, अब उन्हें क्या करना चाहिए था? उन्हें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए था और ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की इताअत करनी चाहिए थी, अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम की फरमाबरदारी करनी चाहिए थी। उन्होंने क्या किया? उन्होंने इख्तलाफ शुरू कर दिया। अच्छा जी, इख्तलाफ शुरू किया, आम तौर पे इख्तलाफ होता है जब किसी के पास इल्म ना हो। कोई कहता है इस तरह कर लो, कहता है इस तरह कर लो, कहता है इस तरह कर लो, लेकिन ये बदबخت इन्होंने क्या किया, इन्होंने इल्म आने के बाद इख्तलाफ किया। यानी इनके आपस के इख्तलाफ की वजह ला इल्मी नहीं थी कि इनको दीन का पता ना हो, अल्लाह और अपने रसूल के हुक्म का पता ना हो। इन्हें पता था कि अल्लाह ताला का इनसे क्या तकाज़ा है, इन्हें पता था इनके अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम इन्हें क्या दावत दे रहे हैं। इनके पास जो इल्म आ गया, तो इस इल्म इल्म से मुराद यहाँ वही है, अल्लाह ताला की किताब में जो अल्लाह के अहकामात थे और जो इनके अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम इन्हें अल्लाह का हुक्म सुनाते थे। तो जब वो इनके पास इल्म आ गया, तो अब इल्म आने के बाद तो इख्तलाफ ख़त्म हो जाना चाहिए। अल्लाह रसूल की बात तो हरफ आखिर होती है, तो उसके बाद इख्तलाफ नहीं होना चाहिए था, लेकिन इन्होंने इल्म आने के बाद इख्तलाफ किया। नहीं, इन्होंने इख्तलाफ किया हत्ता कि इल्म आ गया इनके पास। तो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अल्लाह ने कितने इनामात किए इन पर, और इन्होंने आगे से कैसे बदतरीन अमल फिर आगे से पेश किया। इन्होंने इल्म आने के बाद इख्तलाफ किया। इल्म आने के बाद जब इख्तलाफ होता है, तो वो जहालत लाइल्मी की वजह से नहीं होता, वो बगावत की वजह से होता है, वो हट धर्मी की वजह से होता है, वो तकब्बुर की वजह से होता है। और जो बंदा इल्म आने के बाद इख्तलाफ करे, फिर इसका इलाज कोई नहीं होता। जहालत का तो इलाज हो सकता है, किसी को अगर नहीं पता, उसका इलाज ये है कि उसको बता दिया जाए अल्लाह का हुक्म ये है, नबी का फरमान ये है। अगर किसी के
اختلاف کی وجہ جہالت ہے تو اگر اس کو بتا دیا جائے گا کہ اللہ یہ فرماتے ہیں، نبی یہ فرماتے ہیں، تو اختلاف ختم ہو جائے گا. لیکن اگر کسی کے اختلاف کی وجہ علم آنے کے بعد اختلاف ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے کہ انسان کے اوپر مہر لگ چکی ہے اور وہ انسان اللہ کا حکم نہیں ماننا چاہتا، وہ اللہ کے نبی کا حکم نہیں ماننا چاہتا. اب ایسے لوگ کیا کرتے ہیں؟ اب ایسے لوگوں کو اللہ کا حکم سنایا جائے، نبی کا حکم سنایا جائے، ان کے اختلاف ختم نہیں ہوتے، یہ اس میں کیڑا نکالتے ہیں، اس میں نکتہ چینی کرتے ہیں اللہ اور رسول کے حکم میں. یہ بات تو عقل کے خلاف ہے، یہ بات تو عام اصولوں کے خلاف ہے، یہ بات تو سائنس کے خلاف ہے، یہ بات تو سمجھ ہی نہیں آتی کیسے کریں. کوئی نہ کوئی اعتراض، یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر یہ زور دیتے ہیں. براہ راست اللہ اور رسول کو تو نہیں کہہ سکتے، وہ جو اللہ اور رسول کا پیغام پہنچانے والے لوگ ہوتے ہیں، علماء، ان علماء کو بلیم کرتے ہیں، جی یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، یہ ہمیں چین سے رہنے ہی نہیں دیتے. اب جنہوں نے نہیں ماننا ہوتا تو جی یہ اللہ رسول کی بات نہیں، یہ تو علماء کی اپنی ذاتی باتیں ہیں، یہ علماء میوزک سے روکتے ہیں، یہ علماء ہمیں تفریح نہیں کرنے دیتے، یہ ہمیں خوش نہیں ہونے دیتے. اب کیا کرنا ہوتا ہے انہوں نے؟ کہ اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کو نہ ماننے کے بہانے بنانے ہوتے ہیں. اب یہود نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، انہوں نے ماننا نہیں تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، اس کی وجہ ان کا حسد تھا. انہوں نے کہا، آپس میں مشورہ کیا کہ ہم نے نہیں ماننا، اگر ہم مانیں گے تو بنی اسماعیل، اسماعیل کی اولاد، اسماعیل علیہ السلام کی اولاد اسحاق علیہ السلام کی اولاد سے اوپر ہو جائے گی، اور یہ جو نبی آخر الزمان ہیں، یہ جو سید الانبیاء والمرسلین ہیں، اگر ہم نے ان کو مان لیا، بھئی ان کے ماننے نہ ماننے سے کیا ہوتا ہے؟ اللہ نے جس کو جو مقام دینا تھا اللہ نے تو دے دیا. اگر ہم مان لیں گے تو بنی اسماعیل ہم پر حاوی ہو جائیں گے، ہم نے نہیں ماننا. اب پھر کیا کرتے تھے کہ وہ بلا وجہ اعتراضات کرتے تھے. اب مسلمانوں پر اعتراض کرتے یہود، یہود اس دور میں پڑھے لکھے سمجھے جاتے تھے، اب وہ مسلمانوں پر کیا اعتراض کرتے؟ کہ تمہارا نبی چھوٹی چھوٹی باتیں بتاتا ہے، باتھ روم کے مسائل بتاتا ہے، پاکی پلیدی کے مسائل بتاتا ہے، استنجا وضو کے مسائل بتاتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتیں بتاتا ہے. یہ اعتراض آج کون کرتا ہے؟ آپ دیکھیں آج کل کے لوگ بھی یہ اعتراض کرتے ہیں کہ جی دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے، ہم ابھی تک انہیں چھوٹے چھوٹے مسئلوں میں ہم الجھ رہے ہیں کہ وضو کیسے کرنا ہے، استنجا کیسے کرنا ہے. بھائی دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے تو اس کا مطلب یہ کہاں سے ہو گیا کہ انسان پاکی پلیدی چھوڑ دے؟ وہ بھی اللہ نے اس کے بھی حکم دیے ہے، وہ بھی کرنا ہے، اور اللہ رسول کی تعلیمات پر عمل بھی کرنا ہے. تو سب سے پہلے یہ اعتراض کس نے کیا؟ یہودیوں نے. صحابہ کرام پر اعتراض کیا کہ تمہارے نبی تو چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں وہ بیان کرتے ہیں. تو صحابہ کرام نے بجائے اس لیے کہ وہ اس پر معذرت خواہانہ رویہ اختیار کرتے اور کہتے ہیں نہیں نہیں اسلام تو بڑی بڑی باتوں کو حکم بھی دیتا ہے، نہیں، صحابہ کرام نے کہا کہ ہمارے نبی تو ہمارے لیے باپ کی طرح تھے، اس طرح باپ بچوں کو چھوٹی بڑی تمام باتیں سکھاتا ہے، تو ہمیں یہ تو ہمارے دین کی خوبی ہے، ہمیں ہمارا دین ضابطہ اخلاق ہے، ضابطہ حیات ہے، وہ ہمیں ایک ایک چیز سکھاتا ہے، اور وہ ہمیں ہمارا دین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ملا ہے. تو یہ تو خوبی تھی جس کو آپ عیب بنا رہے ہیں. تو یہ اس قسم کے اعتراضات کون لوگ کرتے ہیں؟ اعتراضات وہ لوگ کرتے ہیں اس قسم کے جنہوں نے ماننا نہیں ہوتا. اصل مسئلہ ہٹ درمی کا ہوتا ہے، بغاوت کا ہوتا ہے، وہ اس کو کبھی یہ بات عقل کے خلاف ہے، یہ بات فلاں کے خلاف ہے، یہ بات جو ہے قرآن کے خلاف ہے، یہ بات اس کے خلاف ہے، یہ بات اس کے خلاف ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہیں، انہوں نے اختلاف کیا حتیٰ کہ ان کے پاس علم آ گیا، علم آنے کے بعد اختلاف کیا. یہود نے اپنے دور میں بھی اختلاف کیا، اپنے انبیاء کرام علیہ السلام ان کو بھی تنگ کرتے رہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جن کو بڑی عزت دیتے ہیں یہود اپنے تئیں،
हज़रत मूसा तंग ही रहे हैं अपने दौर में। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बकायदा यहूद से कहा, अल्लाह ने कुरान में ज़िक्र किया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का शिकवा कि वइज़ क़ाला मूसा या क़ौमी लिमा तुज़ूननी वक़द तअलमूना अन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, के ए मेरी कौम तुम मुझे क्यों अज़ियत देते हो हालांकि तुम जानते हो कि मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल हूँ। कुरान करीम में एक और जगह पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर ये बनी इसराइल ने इतराज़ात कर दिए, इन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अज़ियत दी, तो अल्लाह ताला ईमान वालों को कहते हैं कि ए ईमान वालों तुम बनी इसराइल की तरह ना हो जाना। या अय्युहल लदीना आमनू ला तकूनू कल लदीना आज़ौ मूसा, ए ईमान वालों उन लोगों की तरह ना हो जाना जिन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को अज़ियत दी। फबर्राहुल्लाहु मिम्मा क़ालू, तो अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बरी कर दिया उनके इल्ज़ामात से। वकाना इंदल्लाहि वजीहा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के यहाँ बड़े वजीह बड़े वावकार थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं छोड़ा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के आने बाद आने वाले अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम को नहीं छोड़ा। अक्सर अम्बिया को इन्होंने तकजीब की, कत्ल किया बहुत सारे अम्बिया व रसूल को। अफकुल्लमा जाअकुम रसूलुन बिमा ला तहवा अन्फुसुकुम मुस्तकबरतुम फफरीकन कज़्ज़बतुम वफरीकन तक़्तुलून, अल्लाह फरमाते हैं कि क्या तुम्हारे पास जब भी कोई ऐसा नबी या रसूल आया कि तुम्हें भाया नहीं, उसकी दावत उसकी बातें तुम्हारे मिजाज के ख़िलाफ़ थीं, तुम्हारी मनपसंद ख्वाहिश के ख़िलाफ़ थीं, तो तुमने क्या किया, एक गिरोह को तुमने कत्ल कर दिया, एक गिरोह को तुमने जुटला दिया, एक गिरोह को तुम कत्ल कर देते थे। यही मामला इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले यहूद नबी के आने के इंतज़ार में थे, अपनी किताब अपनी किताबों से उन्हें पता था कि उस नबी की सिफात ये हैं और उस नबी ने इस इलाके में आना है, ये इलाका उनकी हिजरत होगी, और तो वो इंतज़ार कर रहे थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की। अब जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए तो उन्होंने इनकार कर दिया। इनकार क्यों किया, हसद की वजह से कि बनी इसराइल के बजाय बनी इस्माइल में से क्यों आ गए। अब जब उन्होंने इनकार किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो सिफात और उनके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हालात, सहाबा किराम का तज़किरा, मक्का का तज़किरा, मदीना का तज़किरा, ये चीज़ें तो उनकी किताब में लिखी हुई थी। अब किताब आने के बाद इख्तलाफ किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान करीम में कि ये लोग कुरान को या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पहचानते थे जिस तरह कोई अपनी औलाद को पहचानते। मुझे बताइए कि कोई शख्स अपनी औलाद को क्या भूल सकता है कभी। यानी इंसान दूसरे इंसान से मिलता जुलता है, अल्लाह ने शक्लों में मुशाबहत बनाई है, तो लेकिन हर इंसान का चेहरा एक जैसा होता है आमतौर पे। जो सही सालिम लोग होते हैं, दो आंखें दो कान नाक तकरीबन एक जैसे नक्शो निगार होते हैं, लेकिन हर इंसान की शक्ल दूसरे से मुख्तलिफ होती है। कोई इंसान जितने भी आपस में मुशाबे हो जाए अपनी औलाद को, तो हर एक पहचान लेता है। लाखों करोड़ों में बाप और माँ अपनी औलाद को पहचान लेंगे। तो फरमाया ये यहूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानते हैं या कुरान को जिस तरह अपनी औलाद को पहचानते हैं। अल्लज़ीन आतैनाहुमुल किताबा यारिफूनहु कमा यारिफूना अबनाअहुम, वो लोग जिन्हें हमने किताब दी तो वो उसको ऐसे पहचानते हैं, उसको से मुराद किताब को या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साहिब किताब को, कमा यारिफूना अबनाअहुम जैसे औलाद को पहचानते हैं। वइन्न फरीक़न मिनहुम लयक्तुमूनल हक़्क़ वहुम यालमून, एक गिरोह हक छुपाता है। उनसे पूछा जाए कि क्या ये वही नबी जिनका जिक्र तौरात में है, कहते थे नहीं नहीं ये वो नहीं है, हालांकि अंदर से उन्हें पता था ये वही नबी हैं, हक छुपाते थे। वहम यालमून, और वो जानते थे, जानते बूझते हक छुपाते थे। ये है वो चीज़ व मख्तलफ हत्ता जाअहुमुल इल्म, ये यहूदियाना रविश है कि इल्म आने के बाद इख्तलाफ करना। जहालत की वजह से इख्तलाफ हो उसका तो हल है, इल्म के बाद इख्तलाफ हो इसका कोई हल नहीं है, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह के अजाब के अलावा। ऐसे शख्स को फिर आप समझे दिल सख्त हो गया, मोहर लग चुकी है, और अल्लाह माफ़ करे। नबी सल्लम ने फरमाया कि ये उम्मत भी यहूद नसारा के नक्शे कदम पर चलेगी,
तो इस उम्मत में भी ऐसे लोग मौजूद हैं कि इल्म आने के बाद भी उनके खिलाफ ख़त्म नहीं होते, कुरान करीम और सही हदीस मुबारक के बावजूद इख्तलाफ ख़त्म नहीं होता। यानी कुरान और सुन्नत के साथ इख्तलाफ ख़त्म हो जाना चाहिए, लेकिन क्या करेंगे कि किताब और सुन्नत की तावील करने की कोशिश करेंगे। जब कोई बंदा इस मरले पे पहुंच जाए, अल्लाह माफ़ करे, फिर हदायत बड़ी मुश्किल हो जाती है। अगर हर वो बात जो कुरान की हो या हदीस की हो, जो हमारे मसलक के मुताबिक ना हो, हमारे मौक़िफ़ के मुताबिक ना हो, अगर उसको मनसूख समझना है या उसकी तावील करनी है, तो फिर किताब सुन्नत पर फिर उस पर ईमान लाने का फिर क्या फ़ायदा हुआ। इसीलिए अल्लाह ताला शिकवा करते हैं और अल्लाह फरमाते हैं कि ऐसे लोग भी हैं, वयकुलून आमन्ना बिल्लाहि व बिर्रसूल व अताना, ऐसे लोग भी हैं जो दावा करते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान लाए, रसूल पर ईमान लाए और हम इताअत करेंगे। सुम्मा यतवल्ला फरीकुम मिनहुम मिन बादि ज़ालिक, लेकिन इसके बाद एक गिरोह फिर जाता है। दावा यह है कि हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान लाए और हम अल्लाह रसूल की हर बात मानेंगे, लेकिन एक गिरोह फिर जाता है। अल्लाह फरमाते हैं, मा उलाइका बिल मोमिनीन, ये लोग मोमिन नहीं हैं। वइज़ा दुऊ इलल्लाहि व रसूलिही लियहकुम बैनहुम इज़ा फरीकुम मिनहुम मुरिज़ून, मुसलमानों में, मुसलमान कहलाने वालों में ऐसे लोग मौजूद है, जब उन्हें अल्लाह रसूल की तरफ बुलाया जाए कि अल्लाह और रसूल फैसला करें, वो मुंह मोड़ेंगे। इज़ा फरीकुम मिनहुम मुरिज़ून, यानी एक गिरोह अल्लाह रसूल पर ईमान लाने का दावा करने वाला, उन्हें कुरान और सुन्नत की तरफ बुलाया जाए तो वो मुंह मोड़ लेंगे। नहीं जी, किताब सुन्नत को डायरेक्ट पढ़ लें तो इंसान गुमराह हो जाता है, ये तक कहने वाले, अपने आप को उलमा कहलाने वाले मौजूद हैं। भले वही यकुल्लहुमुल हक़ यातू इलैहि मुज़ईनीन, अगर हक उनके लिए हो, गर्दन झुकाए आ जाते हैं, जी जी कुरान लाओ, सुन्नत लाओ। अगर उनका मौक़िफ़ किताब सुन्नत के मुताबिक हो, तब तो सर झुकाए आ जाएंगे, और अगर किताब सुन्नत उनके मौक़िफ़ के ख़िलाफ़ हो, अपना मौक़िफ़ नहीं उन्होंने छोड़ना, मुंह मोड़ लेंगे। अल्लाह फरमाते हैं, अफी कुलूबिहिम मरज़ुन, क्या इनके दिलों में मर्ज है, यानी कौन सा मरज, निफाक का, अमीर ताबू, या ये शक में मुबतला हैं किताब सुन्नत की हकानियत के बारे में, इस्लाम की हकानियत के बारे में। अम ये खाफून हैं यहीफ अल्लाह अलैहिम व रसूल, या ये डरते हैं कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल जुल्म करेंगे इन पर। वली अज़ुबिल्लाह, बल उलाइका हुम ज़ालिमून, कोई बात नहीं है इनमें से, बल्कि ये ज़ालिम लोग हैं, जो कुरान और सुन्नत के आने के बावजूद भी अगर उसके सामने सर नहीं झुकाना, तो फिर ईमान का दावा, तो फिर उसकी कोई हैसियत नहीं है। इन्नमा कान क़ौलुल मुमिनीना इज़ा दुऊ इलल्लाही व रसूलिही लियहकुम बैनहुम अन यक़ूलू समिअना व अता'ना, मोमिन का काम तो ये है कि जब मोमिन को अल्लाह रसूल की तरफ बुलाया जाए कि अल्लाह रसूल फ़ैसला करे, तो मोमिन सर झुका देता है, समिअना व अता'ना कह देते हैं, अपना हर मौक़िफ़ छोड़ देता है, बड़े से बड़ा दुनियावी नुकसान बर्दाश्त कर लेता है, हर चीज़ छोड़ देता है अल्लाह रसूल के पीछे। वउलाइका हुमुल मुफ्लिहून, यही लोग कामयाब हैं। तो ये यहूद की रविश और बड़ी ख़तरनाक रविश के इल्म आने के बाद इख्तलाफ करना। फमख्तलफु, बस नहीं उन्होंने इख्तलाफ किया, हत्ता जाअहुमुल इल्म, हत्ता कि उनके पास इल्म आ गया। इन्ना रब्बका यक़्ज़ी बैनहुम यौमल क़ियामती, अल्लाह फरमाते हैं, जब इन्होंने इल्म आने के बाद इख्तलाफ किया है, ये हठधर्मी है, ये बगावत है, अल्लाह फरमाते हैं फिर इसकी सज़ा क्या है, ये दुनिया ये दारुल जज़ा नहीं। इन्ना रब्बका यक़्ज़ी बैनहुम यौमल क़ियामा, बेशक आपका रब इनके दरमियान क़्यामत के दिन फ़ैसला फरमाएगा। फ़ीमा कानू फ़ीही यख्तलिफून, जिसमें ये इख्तलाफ करते थे। अब असल जो जज़ा और सज़ा है, असल फ़ैसला कौन हक पर था, कौन बातिल पर था, ये आखिरत में होगा, क्योंकि आखिरत दारुल जज़ा है। ये एक अलग बात है, अल्लाह ताला दुनिया में कुछ निशानियां दिखा दें, अल्लाह दुनिया में भी जो है वो बातिल सरनगूं हो जाए और हक को गलबा हो जाए, दुनिया में भी हो जाता है, लेकिन हकीकी फ़ैसला, हकीकी बदला वो आखिरत में होता है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत देते थे, कुफार आगे से मानते नहीं थे, तो अल्लाह ताला कुरान करीम में क्या कहते हैं, जगह जगह ये अंदाज़ आपको मिलेगा
इन्नक मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितुन, क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने भी फौत हो जाना है, इन्होंने भी फौत हो जाना है। सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति इंदा रब्बिकुम तख्तसिमून, अल्लाह के यहाँ फिर तुम्हारे झगड़े हल होंगे। अगर किसी ने नहीं मानना तो फिर अल्लाह के यहाँ फैसला होगा, वहाँ दूध का दूध पानी का पानी होगा, लेकिन वहाँ मानने में, अल्लाह के यहाँ मानने में और दुनिया में मानने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। अगर दुनिया में मान लिया जाए तो इंसान की पिछली कमियाँ कोताहियाँ माफ़ हो जाती हैं, इंसान अपनी ज़िंदगी के अंदर तौबा कर सकता है, अपनी इस्लाह कर सकता है। इंसान ने कुफ्र शिरक किया हो, खुलूस दिल से इंसान तौबा कर ले, माफ़ हो जाता है दुनिया में अगर अपनी इस्लाह कर ले। लेकिन अल्लाह के पास जाने से पहले ही, दुनिया में जब मौत आनी है, हमने कल पढ़ा था कि मौत के वक़्त तो फिरौन ने भी कलमा पढ़ लिया था, अल्लाह ने कबूल नहीं किया। क्या अब, पहले तू नफरमानी करता रहा और तू फसाद करता रहा, मरते वक्त हर शख्स कलमा पढ़ लेता है, याद रखिए, हर शख्स सीधा हो जाता है कब्र के अंदर, हर शख्स जो है वो दुहाइयां देता है, जो भी अल्लाह के अजाब का शिकार होते हैं आखिरत में, हर शख्स ईमान का मुजाहरा करेगा, कसमें खा खा कर कहेगा कि मैं मोमिन हूं। आखिरत में तो फैसला होना ही होना है, लेकिन आखिरत में जब फैसला होगा, कोई बंदा ये नहीं कह सकेगा हाँ हाँ अब मैं हक को मानता हूँ, अब उसके इस कहने का कोई फायदा नहीं। ये फायदा तो दुनिया के अंदर है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि इन्होंने इल्म आने के बाद इख्तलाफ किया, अब इनकी सजा क्या है, अल्लाह क्यामत के दिन इनके इख्तलाफ को हल करेंगे। क्यामत के दिन दूध का दूध पानी का पानी होगा, दुनिया में भी हो जाता है, लेकिन असल ये वादा क्यामत का है, जजा का, बदले का, इख्तलाफ हल करने का। فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، بس اگر ہیں آپ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فإن بس اگر کنت آپ ہیں، لفظی مطلب کنت تو ہے، اللہ ایک شخص کو مخاطب کر رہے ہیں، فی شک شک میں، مما اس سے جو انزلنا ہم نے نازل کیا، الیک تیری طرف، فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ، تو سوال کریں ان لوگوں سے جو پڑھتے ہیں کتاب کو آپ سے پہلے، لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ، البتہ تحقیق آ چکا حق آپ کے پاس، آپ کے رب کی طرف سے، فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ، بس ہرگز نہ آپ ہو جائیں شک کرنے والوں میں سے۔ پچھلی آیت کریمہ میں اللہ نے یہود کا ذکر کیا، بنی اسرائیل کا ذکر کیا، اللہ کہتے ہیں ہم نے بڑے بلند مقام عطا کیا فرعون کے غرق کرنے کے بعد، فرعون سے نجات دینے کے بعد، بڑی ان کو پاکیزہ چیزوں سے رزق دیا، لیکن انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اختلاف کیا، اور علم کے آنے کے بعد اختلاف کیا، ان کا فیصلہ اللہ قیامت کے دن فرمائیں گے۔ اب بنی اسرائیل کا ذکر کر کے پھر اللہ تعالیٰ مخاطب کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ اگر آپ کو شک ہے اس بارے میں جو ہم نے آپ کی طرف نازل کیا، تو آپ ان سے سوال کریں جو لوگ آپ سے پہلے کتاب پڑھتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کون کتاب پڑھتا تھا؟ یہود و نصارہ۔ اگر آپ کو شک ہے اس کے بارے میں جو ہم نے نازل کیا، کیا نبی کو شک ہو سکتا ہے؟ نبی کو تو وحی کے بارے میں جو اللہ تعالیٰ نبی پر، سب سے پہلے تو وحی نبی پر اترتی ہے نا، وہ قرآن کی صورت میں وحی جلی ہو، وحی مطلوب ہو، یا وحی خفی ہو، سنت کی صورت میں جس کو وحی غیر مطلوب کہتے ہیں، قرآن ہو یا سنت ہو، تو وہ نبی پر اترتا ہے اور نبی پھر آگے امت کو بتاتا ہے۔ تو اگر آپ ہیں شک میں اس بارے میں جو ہم نے آپ کی طرف نازل کیے، قرآن کی سنت یعنی وحی، اللہ کے احکامات، اگر آپ شک میں ہیں تو آپ ان لوگوں سے سوال کریں جو آپ سے پہلے کتاب پڑھتے ہیں۔ تو نبی کو تو شک ہو نہیں سکتا، تو پھر یہاں مراد ہم کہیں گے کہ خطاب نبی سے ہے، مراد امت تک، کیونکہ نبی کے بارے میں تو امکان ہی نہیں ہے نبی کو شک ہو، کیونکہ نبی تو سب سے پہلے ایمان لانے والا ہوتا ہے۔ پچھلے دنوں اس موضوع پر ہم نے تفصیل سے بات کی کہ فوراً ایمان لانا، اور سب سے پہلے ایمان لانے کی اہمیت کیا ہے، اور سب سے پہلے کون ایمان لاتا ہے؟ نبی ایمان لاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نبی سے کہتے ہیں کہ وہ عمر تو نقون اولا من اسلم، میں نے آپ کے سامنے قرآن کی آیت پیش کی تھی، اللہ نے نبی سے کہلوایا ہے نبی آپ اعلان کر دیجئے، وہ عمر تو مجھے حکم دیا گیا، ان اکون اول من اسلم، میں سب سے پہلا مسلمان بنوں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے سورہ نام میں ہی آخر میں موجود ہے کہ
وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ, मुझे इसी बात का हुक्म दिया गया है तौहीद का, वَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ, और मैं पहला मुसलमान हूँ, सबसे पहला मुसलमान और मोमिन नबी होता है, मोमिनों का और मुसलमानों का इमाम वो तो नबी होता है, इमामुल मुत्तकीन, तो नबी तो कभी भी शक में मुब्तला नहीं होता, नबी से बढ़कर तो किसी को यकीन नहीं होता, तो नबी को ख़िताब किया गया है, और ये कुरान करीम में आपको आम तौर पर यह अंदाज़ मिलेगा, ख़िताब नबी का होता है, मुराद नबी के ज़रिए उम्मत, क्योंकि जब नबी को मुखातिब किया जाए तो नबी असल में पूरी उम्मत का नुमाइंदा है, तो अल्लाह का अपना अंदाज़ है, अल्लाह ताला बाज़ दफ़ा नबी को मुखातिब करते हैं, मुराद पूरी उम्मत होती है, जैसे आपको मैं इसकी मिसाल देता हूँ, जैसे यहाँ है, इसकी बहुत ज़्यादा मिसालें हैं कुरान करीम में, मिसाल के तौर पर या अय्युहन नबी इज़ा तल्लक्तुमुन निसा फतल्लिकूहुन्ना लिद्दतिहिन्ना, क्या मतलब है, या अय्युहन नबी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इज़ा तल्लक्तुमुन निसा, तल्लक्तुम का क्या मतलब है, जब तुम सब तलाक दो, इज़ा तल्लक्तुमुन निसा, ये नहीं कहा इज़ा तल्लक्तन निसा, यानी नबी, अगर नबी को मुखातिब किया जाए, नबी एक एक शख्स है ना, तो अरबी ज़बान में जब एक शख्स को मुखातिब करना होता है तो कौन सा सीगा आता है, वाहिद मुजक्कर हाजिर का, सातवां सीगा आता है वाहिद मुजक्कर हाजिर का, और फ़ेल माजी में अगर सातवां सीगा वाहिद मुजक्कर हाजिर का सीगा लाना हो तो वो कैसे आता है, वो आलिमता फ़ालता ताज़बरता के साथ आता है, उल्टा, तो ये देखिए अगर एक शख्स को मुखातिब करना हो, नबी को मुखातिब करना हो, तब होना चाहिए ये कुलता की तरह, तल्लक्ता, या अय्युहन नबी, ए नबी, जब आप तलाक दें तब तल्लक्ता होना चाहिए, लेकिन कुरान ये सूरह तलाक की पहली आयत है, अल्लाह क्या फरमाते हैं, इज़ा तल्लक्तुमुन्निसा, या अय्युहन नबी अब तल्लक्तुम, ये कौन सा सीगा है, ये जमा का सीगा है, तो क्या मतलब, तल्लक्तुम सब लोगों को मुखातिब किया गया, सब ईमान वालों को, लेकिन ये नहीं कहा या अय्युहल लदीन आमनु इज़ा तल्लक्तुमुन निसा, ए ईमान वालों जब तुम तलाक दो, नहीं, मुखातिब कैसे किया, या अय्युहन नबी, यानी या अय्युहल लदीन आमनु कहकर मुखातिब करें अल्लाह ईमान वालों को, तो ईमान वाले मुराद होते हैं, और अल्लाह या अय्युहन नबी कहकर जमा के सीगे से मुखातिब करें, तो या तो हम कहेंगे अल्लाह ताला ने नबी को जमा के सीगे से मुखातिब किया इज़्ज़त के साथ, या हम कहेंगे कि अल्लाह ताला ने ख़िताब नबी को किया है और फिर अल्लाह ने आगे मुसलमानों को मुखातिब कर दिया है, तो असल में नबी को, एक नबी को मुखातिब करना, ये एक लिहाज से पूरी उम्मत को मुखातिब करना होता है, क्योंकि नबी पूरी उम्मत का रिप्रेजेंटेटिव होता है, पूरी उम्मत का नुमाइंदा होता है, नहीं वहाँ तो नबी सल्लम ही मुराद है, क्योंकि वो मामला नबी सल्लम का था, उसमें नबी भी मुराद थे और उम्मत भी मुराद थी, कई जगह नबी को मुखातिब किया जाए तो वहाँ नबी मुराद नहीं होते, उम्मत मुराद होती है, अब मसलन अब कुरान करीम में ये भी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आपने शिरक किया तो आपके अमल भी ज़ाया हो जाएंगे, अब नबी से तो शिरक का इम्कान नहीं है, तो यहाँ फिर क्या मुफसरीन कहते हैं, कहते हैं खिताब नबी को किया गया है, मुराद उम्मत है, और असल में नबी को मुखातिब करके बताना ये मकसूद है कि शिर्क इतना बदतरीन जुर्म है कि नबी से इम्कान नहीं है कि नबी से वो सरजद हो जाए, लेकिन अगर नबी से भी बिलफर्ज ये इम्कान नहीं है, अगर सरजद हो जाए तो नबी के अमल भी ज़ाया हो जाएंगे, और इसका इम्कान नबी से नहीं है, खिताब नबी को होता है, मुराद उम्मत होती है, तो ये कुरान करीम में आपको बहुत मिलेगा, बहुत ज़्यादा मिलेगा कि मुखातिब नबी होते हैं, मुराद उम्मत होती है, तो फ़ैन कुंदा फ़ी शक, इनसे कोई ये ना समझे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शक में मुब्तला हो जाते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर यकीन और ईमान किसको था, तो हम कहेंगे कि खिताब नबी को है और मुराद आपकी उम्मत है, बस अगर हैं आप शक में, नबी मुराद नहीं है, हर उम्मत ही मुराद है, कि अगर उम्मत में से कोई शख्स भी शक में मुब्तला हो, किसी को कभी शक व शुबा आ जाए, शैतान हर वक्त साथ लगा है वसवसा डालने के लिए, किसी के दिल में वसवसा आ जाए, पता नहीं कुरान सच्ची किताब है कि नहीं, ये सुन्नत सच्ची है कि नहीं, तो अल्लाह ताला कहते हैं यहूद नसारा से पूछ लो, उनकी किताबों में कुरान की और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत की गवाहियाँ मौजूद हैं, उनमें जो इंसाफ पसंद होगा वो हकी गवाही देगा, उनकी किताबों में लिखा हुआ है, नबी की सिफात उनकी किताबों में मौजूद है,
कुरान की सिफात उनकी किताबों में मौजूद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम कई ये यहूद नसारा की किताबों में मौजूद है, आपका नाम अहमद ये इंजील में मौजूद है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम बशीर व नज़ीर, और ये आपकी कई सिफात किताब तौरात व इंजील में मौजूद थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद कैसे होंगे, वालदा कैसी होंगी, और आप कहाँ पैदा होंगे, कहाँ आप हिजरत करेंगे, और तकरीबन ज़माने का भी इसके बारे में भी इशारात तौरात व इंजील में मौजूद थे। इसीलिए तो यहूदी बाकायदा मदीना में आकर आबाद हुए थे, और यहूद कहते थे बाकायदा कि नबी आने वाला है, असल में यहूद थोड़े थे और अंसार ज़्यादा थे, और यहूद अंसार को लड़ाते रहते थे और कहते थे कि अनकरीब हमारा नबी आने वाला है, तुम हमसे लड़ते हो, तो जब हमारा नबी आ जाएगा तो हम तुम्हें फिर बताएंगे, फिर हम नबी के साथ, तो जब हम नबी के साथ मिलकर तुमसे लड़ेंगे तो तुम लाजमा शिकस्त खाओगे। तो अल्लाह कुरान में फरमाते हैं वकानू मिन क़ब्लु यस्तफ्तिहूना अलल्लज़ीना कफ़रू, वो काफिरों पर फतह तलब किया करते थे, फतह के दावे किया करते थे, अनकरीब नबी आने वाला है तो हम फतह याब हुआ करेंगे। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं फलम्मा जाअहुम आरफू कफरू भी, जब आ गया वो नबी जिसको उन्होंने पहचान भी लिया, फलम्मा जाअहुम आरफू, जब आ गया वो नबी जिसको पहचान भी लिया, उन्होंने कफरू भी, तो उन्होंने कुफर कर दिया। फलानतुल्लाहि अलल काफिरीन, अल्लाह की लानत हो काफिरों पर, अल्लाह की लानत हो ये हक छुपाने वालों पर, इन्होंने फिर कुफर भी किया, इन्होंने फिर हक भी छुपाया, और जो हक छुपाता है उस पर लानत होती है अल्लाह की, अल्लाह क्यामत के दिन उसको आग की लगाम पहनाएंगे, हदीस मुबारक में आता है। तो यहूद की किताबों में हक्कानियत मौजूद है, किताबों नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कुरान की, इस्लाम की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिशारतें मौजूद हैं। अगर किसी को शक है तो किसी साहिब इंसाफ यहूदी से पूछ ले, तौरात इंजील पढ़ ले। तो अगर आपको शक है उस बारे में जो हमने आपकी तरफ नाजिल किया, तो आप सवाल करें उन लोगों से जो किताब पढ़ते थे आपसे पहले, लक़द जा कल हक़ में रबी का, अलबत्त था कि आप पर आपके रब की तरफ से हक आ चुका है। हर उम्मती ये अगर किसी को शक हो जाए तो वो जान ले कि ये शक वाली बात नहीं है कुरान और सुन्नत, ये हक वाली बात है। फ़ला तकून अन्ना मिनल मुमतरीन, बस हरगिज़ ना आप हो जाएं शक करने वालों में से। खिताब नबी को है, मुराद उम्मत है, उम्मत में से कोई शख्स शक ना करे कुरान और सुन्नत पर, इसकी हकानियत पर। किसी को शक हो जाए तो रातों इंजील में भी इस्लाम की हकानियत मौजूद है, कुरान की हकानियत मौजूद है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकानियत मौजूद है। देखिए कुरान करीम पढ़ें तो कुरान करीम कितने ज़ोरदार तरीके से, यानी किसी किस्म की शक व शुबा की गुंजाइश ही नहीं है, लेकिन कुरान करीम पढ़ने से ये बातें, इन बातों का हमें इल्म होगा। हम हमारा मसला ये हम कुरान पढ़ते नहीं हैं, और असल चीज़ क्या है, असल चीज़ यकीन है, ईमान। कल भी जिसमें बात हो रही थी, असल चीज़ है ईमान और यकीन अल्लाह के वादों पर, अल्लाह और रसूल की बातों पर। यानी हम ये समझें कि जो अल्लाह के अहकामात हैं ये हकीकत पर अल्लाह के अहकाम आते हैं, ये ना हो कि हमारे जहन में हो पता नहीं अल्लाह का हुक्म है कि नहीं, पता नहीं नबी ने ये फरमाया कि नहीं फरमाया। अल्लाह ताला कुरान में कितने यानी यकीन के साथ अल्लाह फरमाते हैं सूरत अनज़लनाहा व फ़रज़नाहा, सूरह नूर के शुरू में, ये सूरत है हमने इसको नाजिल किया है, हमने इसको मुकर्रर किया है मुसलमानों तुम पर, इसके अहकाम पर तुमने अमल करना है। कितनी सूरतों के शुरू में है कि अलिफ लाम रा तिलका आयातुल किताबिल हकीम, ये हिकमत वाली किताब की आयतें हैं, तिलका आयातुल किताबिल मुबीन, ये वाजे करने वाली किताब की आयतें हैं, तिलका आयातुल किताबी व कुरान मुबीन, ये किताब की आयतें हैं और ये वाजे कुरान है। तंजीलुल किताबी मिनल्लाहिल अज़ीज़िल हकीम, ये अल्लाह की तरफ से आयात नाजिल हुई है, तंजील मिनर रहमान रहीम, बहुत सारी सूरतों के शुरू में ये मिलेगा। तो एक मुसलमान को इन चीज़ों पर इस तरह यकीन होना चाहिए जिस तरह सूरज के ऊपर हमें यकीन है। कल का सूरज निकलना है, हम सबको पता है कल का सूरज निकलना है और टाइम पे निकलना है, तो इन चीज़ों पर हमें इससे ज़्यादा यकीन होना चाहिए। अबू जहल ने जब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहा कि तुम हर बात की तस्दीक कर देते हो, अब ये मेराज वाली बात की भी तस्दीक कर दोगे, अबू बकर सिद्दीक कहने लगे कहा किसने है, तुम्हारे नबी ने कहा है, अब इसको भी मानोगे, कहा अगर उन्होंने कहा है तो फिर सच है। इसी वजह से हज़रत अबू बकर सिद्दीक को सिद्दीक कहा जाता है। एक मोमिन का ईमान तो इस तरह का होता है। एक शख्स आया, सही हदीस मुबारक है,
वो कहने लगा, या अल्लाह के रसूल, मैं बकरियां चराता हूँ, सही हदीस मुबारक है, मैं बकरियां चराता हूँ, तो वो एक भेड़िया आया और मेरी बकरी को उठा के ले गया। मैंने पीछा किया और भेड़िए से मैंने अपनी बकरी वापस ले ली। तो वो भेड़िया अपने पिछले कदमों पर बैठ गया और इंसानों की तरह बोल कर कहने लगा कि तुम मुझसे मेरी खुराक क्यों वापस लेते हो। तो ये शख्स बड़ा हैरान हुआ कि भेड़िया इंसानों की तरह बातें कर रहा है। तो भेड़िया कहने लगा कि तुम हैरान हो रहे हो मेरी बात पर, तुम्हारे अंदर नबी मौजूद हैं। वो भेड़िया ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत की बात की और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई की बात की। हम इंसान ईमान लाएं ना लाएं, जानवर ईमान लाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ऊँट आपको सजदा करते थे, सही हदीस मुबारका में मौजूद है। पत्थर आपको सलाम करते थे, ऊँट आपसे शिकायत करते थे कि हमारा मालिक हम पे जुल्म करता है। तो भेड़िए ने जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत की बात की। तो यानी ये हमें किताब व सुन्नत और इसकी बातों पर हमें यकीन होना चाहिए 100%। अगर ये यकीन होगा तो फिर ही मुसलमान जो हैं वो गोया के सही तरीके से इस पर अमल कर सकेंगे और फिर दुनिया में गालिब भी होंगे। और अगर ये यकीन नहीं होगा, इश्कों को शुभात होंगे, तो फिर इन शिकों को शुभात के साथ फिर वो फवाइद हासिल नहीं हो सकते जो अल्लाह ने कुरान के हवाले से और दीन इस्लाम के हवाले से अल्लाह ने जिनका वादा किया है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, वला तकूनन मिनल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिल्लाह, और हरगिज़ ना हो जाएं ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वाहिद का सीगा है, और हरगिज़ ना आप हो जाएं उन लोगों में से जिन्होंने झुठलाया अल्लाह की आयात को। फतकून मिनल खासिरीन, अगर ऐसा हुआ तो आप खसारा उठाने वालों में से हो जाएंगे। क्या कहेंगे यहाँ, कौन मुराद है? खिताब नबी को है, मुराद उम्मत है। नबी तो अल्लाह की आयतों को नहीं झुठलाते थे, तो खिताब नबी को है, मुराद उम्मत है। असल में नबी से सर को क्यों मुखातिब किया गया? जैसे मैंने कहा कि नबी अकेले पूरी उम्मत की तरफ से नुमाइंदा हैं, नबी को अकेले को खिताब किया जाए, पूरी उम्मत मुराद है। लेकिन यहाँ या युलदी ना मनु भी आ सकता था, जुमा का सीगा भी आ सकता था। कई दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए मुखातिब किया जाता है कि कोई बंदा नेकी के नाम पे अपने आप को अल्लाह के अहकाम से मुसस्ना ना करा दे दे, और ये एक शैतान का बड़ा एक हरबा है कि शैतान वसवसा डालता है कि ये दीन के अहकाम तो आम मुसलमानों के लिए होते हैं, ये जो थोड़े से लोग नेकी पर पहुंच जाते हैं, अल्लाह के वली बन जाते हैं, फिर वो दीन के अहकाम से मुसस्ना हो जाते हैं। अल्लाह बताते हैं दीन के अहकाम से तो नबी भी मुसस्ना नहीं है। यानी अगर बिलफरज इम्कान नहीं है, अगर नबी भी अल्लाह की आयतों को झुठलाए तो नबी भी खसारा उठाएगा, तो फिर इसके पीछे क्या रह जाता है? ये उसी तरह की आयत है जैसे मैंने जिक्र किया कि नबी भी शिर्क करे। अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकेले भी जिक्र किया, वलकद ऊहिया इलैका व इलल लदीन मिन क़ब्लिका लइन अशरकत लयहबतन्न अमलुक, आप पर भी ये वही की गई और आपसे पहले जो जिन पर वही हुई उन पर भी ये वही की गई कि अगर आपने भी शिर्क किया तो आपके अमल भी ज़ाया हो जाएंगे। ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी की गई, और ये बात अल्लाह ताला ने एक जगह पर 18 अम्बिया का जिक्र किया सूरह अनआम में, और 18 अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम को इकट्ठा अल्लाह ने खिताब करके फरमाया कि वलो अशरकू लहबित अनहुम मा कानू यअमलून, अगर ये 18 के 18 अम्बिया भी शिरक कर लें इनके अमाल भी ज़ाया हो जाएं। सवाल पैदा होता है अम्बिया से तो इम्कान ही नहीं है शिरक का। तो ये बताना मकसूद है जो इस्लाम में हमने ये तकद्दस रखा हुआ है, ये गलत किस्म का तकद्दस, ये शैतानी वसवसा है कि जी ये तो फलां लोग जब इस मर्तबे पे पहुंच जाते हैं फिर वो दीन के अहकाम के मुकल्लफ नहीं रहते, फिर उनसे दीन की पाबंदियां ख़त्म हो जाती हैं। ये तसव्वुर ये शैतानी तसव्वुर है, ये सही तसव्वुर नहीं है, ये वसवसा है। तो खिताब नबी को है, मुराद उम्मत है। हरगिज़ ना उन लोगों में से हो जाएं जिन्होंने अल्लाह की आयतों को झुठलाया। फतकून मिन अल-खासिरीन, वरना आप खसारा उठाने वालों में से हो जाएंगे। इन्नल्लज़ीन हक़्क़त अलैहिम कलिमतु रब्बिका ला युमिनून, बेशक वो लोग हक हो गई उन पर आपके रब की बात, वो ईमान नहीं लाएंगे। जिन लोगों पर अल्लाह की बात हक हो गई तो वो कभी ईमान नहीं लाएंगे। कौन सी बात अल्लाह की हक हो गई? तकदीर की बात। कौन सी तकदीर की बात? कि ये जहन्नमी है। अल्लाह ने जहन्नम भी तो बनाई है ना,
तो जिन पर जहन्नमी होने वाली बात हक हो गई वो कभी भी ईमान नहीं लाएंगे। वही पे मशहूर सवाल, पहले आयत मुकम्मल कर लें अगली। वलौ जाअतहुम कुल्लु आयतिन, अगरचे आ जाए उनके पास हर किस्म की निशानी भी, हज़ारों निशानियां भी देख लें, बड़ी बड़ी चांद दो टुकड़े हुआ इस किस्म की हज़ारों लाखों निशानियां भी देख लें, ईमान नहीं लाएंगे, क्योंकि उन पर आपके रब की बात सच्ची साबित हो चुकी है। ईमान नहीं लाएंगे हत्ता यरावुल अज़ाब अल अलीम, हत्ता कि ये दर्दनाक अजाब को देख लें, ये दर्दनाक अजाब को देखने तक, मौत तक और अजाब आने तक इन्होंने ईमान नहीं लाना। हज़ार निशानियां भी देख लें तो ईमान नहीं लाना। फिर वही मशहूर सवाल कि अगर अल्लाह ने पहले से ही लिख रखा है कि ये जहन्नमी हैं और उन पर अल्लाह की बात हक हो चुकी है, तो फिर उनकी उनके लिए सज़ा क्यों है? क्या जवाब है इस बात का? अल्लाह ने बताया था ना किसी को कि तुम जहन्नमी? अल्लाह ने बताया नहीं है किसी को। और कोई वालेकुम सलाम, जी ये अल्लाह का इरादा कौनी और अल्लाह का इरादा शरिया की बहस है। तो ये अल्लाह का इरादा कौनी है, ये अल्लाह की मर्जी नहीं है, ये अल्लाह का हुक्म है। या इसको आसान अल्फाज में अगर समझाना चाहें तो वो ये है कि असल में जब अल्लाह ने जन्नत के साथ जहन्नम बनाई ना, जहन्नम अल्लाह ने क्यों बनाई? जहन्नम अल्लाह ने इसलिए बनाई कि अल्लाह ने इंसानों जिन्नों को इख्तियार दिया है। अल्लाह ने जब इंसानों जिन्नों को इख्तियार, कोई बंदा सवाल करे जी जहन्नम क्यों बनाई, अल्लाह जहन्नम ना बनाते? फिर अल्लाह ने जहन्नम बनाई है, अल्लाह ने इसलिए बनाई है जहन्नम कि अल्लाह को पता है जब अल्लाह ने इख्तियार देना है इंसानों और जिन्नों को, तो बहुत सारे लोगों ने उस इख्तियार का गलत इस्तेमाल करना है, बहुत सारे लोगों ने शैतान के पीछे लगना है। अल्लाह हदायत भेजें, अल्लाह सैकड़ों तरीके से उन्हें हदायत दें और अल्लाह फिर फिर कर उनके लिए हक बयान करें कुरान करीम में, फिर भी उन्होंने नहीं माना, अल्लाह को पता है। चूंकि अल्लाह ने इख्तियार दिया है और अल्लाह को पता है इख्तियार देने के बाद अब बहुत सारे लोग ईमान नहीं लाएंगे, ये मतलब है अल्लाह की बात सच्ची साबित हो जाना इन लोगों पर। ये मतलब है कि अल्लाह की ये बात कि मैं जहन्नम को ऐसे लोगों से भर दूंगा, शैतान से और ऐसे लोगों से जहन्नम को भर दूंगा, ये मुराद है कि ये वो लोग हैं जिन पर अल्लाह की ये बात सच्ची साबित हो गई। देखिए एक हैं तमाम मखलूकात, उनके पास इख्तियार नहीं है, वो अल्लाह की इबादत पर मजबूर हैं, अल्लाह की बात मानने पर। उनमें से उनमें वो लोग इतनी अकल भी नहीं रखते, लेकिन फरिश्ते वो अकल रखते हैं, वो आकिल हैं, उनके पास भी इख्तियार नहीं है। अब जब अल्लाह ने इंसान को पैदा करना चाहा, यही सवाल फरिश्तों को पैदा हुआ था सूरह बकरा में जो हमने पढ़ा। ये फरिश्तों ने कहा अल्लाह आप इंसान को क्यों पैदा करते हैं, इंसान तो फसाद करेगा, कत्लो गारत करेगा, जहाँ तक नेकी की बात है कि ये नेकी भी करेंगे तो नेकी तो हम इनसे ज़्यादा करते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया था मैं ज़्यादा जानता हूँ, मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। यानी इंसान को जब अल्लाह ने बनाया तो इंसान इख्तियार के साथ अल्लाह की इबादत करेगा। अब जो इख्तियार के साथ अल्लाह की इबादत करेगा उसके लिए अल्लाह ने इतना बड़ा मकाम रखा है कि अल्लाह ने जन्नत रखी है और बहुत बड़ी नेमतें रखी हैं। लेकिन जब अल्लाह ने इख्तियार दिया इंसान को और जो इख्तियार के साथ अल्लाह की इबादत करे उसका मकाम फरिश्तों से भी बढ़ गया, वो फरिश्तों का मस्जूद बन गया, फरिश्तों ने सजदा किया, तो जो जब अल्लाह ने इख्तियार दिया तो इस इख्तियार का एक मनफी नतीजा भी है, वो ये है कि बहुत सारे लोग ईमान नहीं लाएंगे। भाई ना लाएं, जब वो लोग ईमान नहीं लाएंगे अब एक बात है, अब अल्लाह ने उनको ईमान लाने पर मजबूर नहीं करना दीगर मखलूकात की तरह। ये फ़र्क है इंसान का, जिन्नों का और दीगर मखलूकात का, कि बाकी मखलूकात मजबूर हैं अल्लाह की इताअत पर, इंसान और जिन मजबूर नहीं है। ये फ़र्क ज़हन में रखें तो ये मसला तकदीर का समझ में आ जाता है। अगर हम कहें कि अल्लाह ने जहन्नम क्यों बनाई है, असल में इस सवाल का असल मतलब पता है क्या है? इसका मतलब यह है कि अल्लाह को इंसान को इख्तियार नहीं देना चाहिए था। अल्लाह ने इंसान और जिन्नों का यही तो फ़र्क रखा है बाकी मखलूकात से। अब इस इख्तियार के नतीजे में इंसान और जिन्नों को बहुत बड़ा फ़ायदा भी हो जाता है, जो लोग अल्लाह के दिए हुए इख्तियार के बावजूद भी अल्लाह की बात मानते हैं तो जन्नत के मुस्तहिक होते हैं। लेकिन इसका एक बहुत बड़ा नुकसान भी है कि जो नहीं मानेगा वो जहन्नम में जाएगा। ये है अल्लाह की बात सच्ची साबित होना। जो लोग
काफिर हैं और जिन्होंने जहन्नम पे जहन्नम में जाना है उन पर अल्लाह की बात सच्ची साबित हो जाती है, उन पर बात अल्लाह की हक हो जाती है। अल्लाह की बात हक होने का या अल्लाह का कलमा सच होने का मतलब क्या है कि अल्लाह ने जो उनको इख्तियार दिया था तो इख्तियार देने का मतलब ये था कि कुछ लोग ईमान नहीं लाएंगे, उनको सैकड़ों निशानियाँ भी दिखा दी जाएँ, जैसे मर्जी कोशिश कर दी जाए वो ईमान नहीं लाएंगे, क्योंकि असल में सब कब ईमान लाते हैं, सब तब ईमान लाते हैं जब इख्तियार ना हो। इसीलिए सब फरिश्ते मोमिन हैं, सब अल्लाह के मखलूक मोमिन हैं, क्योंकि इख्तियार नहीं है। जब इख्तियार आएगा तो लाजमन कुछ लोग होंगे जो ईमान नहीं लाएंगे, और अगर अल्लाह किसी को इख्तियार दे दें, अब अल्लाह ने सब मखलूकात को इख्तियार नहीं दिया, दो मखलूक को अल्लाह ने इख्तियार दे दिया, और जो अल्लाह इख्तियार दे दें, अब अगर कोई ये तकाजा करे अल्लाह ताला से, ये कोई ये सवाल करे कि ए अल्लाह जिनको आपने इख्तियार दिया है वो सब ईमान क्यों नहीं ले आते, तो अल्लाह फिर नाराज़ भी होते हैं, फिर अल्लाह डांटते हैं इस सवाल पर। ये अब हमारा वक्त ख़त्म हो गया है, कल इसको तफसील से पढ़ेंगे हम हमने अभी आयत नंबर 95, 96, 97 पढ़ी है, या आयत नंबर 99 में अल्लाह ने यही बात की है, वला उशा रब्बुका लआमना मन फिल अर्ज कुल्लुहुम जमीअ, अगर अल्लाह चाहता तो ज़मीन वाले सारे ईमान ले आते। कई लोग कहते हैं सारे ईमान क्यों नहीं लाते, अल्लाह फरमाते हैं अगर अल्लाह चाहता तो सारे ईमान ले आते, कब? जब अल्लाह इख्तियार ना देता। अब जब अल्लाह ने इख्तियार दे दिया है, अब अगर कोई ये तकाजा करे कि सारे ही ईमान ले आए, सारे इंसान, सारे जिन, तो फिर अल्लाह ताला क्या कहते हैं, अफा अंता तुकरिहु अन्नास हत्ता यकूनू मोमिनीन। ए नबी, नबी सल्लम भी कई दफ़ा, हमने सूरह नाम में भी पढ़ा, बल्कि वहाँ अल्लाह ने एक जगह तंबीह भी की नबी सल्लम को कि अगर आप ये चाहते हैं सारे ईमान ले आए तो आप इनको अगर सुरंग खोद के दे सकते हैं तो सुरंग खोद के आसमान पे सीढ़ी लगाकर अगर आप इनके लिए निशानी ला सकते हैं तो ले आए, अल्लाह चाहता तो सबको हदायत देते थे, तो आप जाहिलों में से ना हो। वहाँ अल्फाज सख्त हैं, फला तकूनन मिन अलजाहिलीन। यहाँ भी अल्लाह फरमाते हैं अफा अंता तुकरिहु अन्नास हत्ता यकूनू मोमिनीन, क्या आप लोगों को ईमान लाने पर मजबूर करना चाहते हैं? यानी ये कहना कि सब मुसलमान हो जाएं, क्या मतलब है इसका कि अल्लाह जबरन सबको मुसलमान कर दे? भाई अगर अल्लाह जबरन सबको मुसलमान कर दे और जबरन सबको मुसलमान करना, तो इख्तियार कहाँ गया? असल में जो इख्तियार है इंसान और जिन का, यहाँ से सारा मामला चेंज होता है। जब अल्लाह ने तय कर दिया कि मैंने इंसान और जिन को इख्तियार दिया है, तो इस इख्तियार देने का मतलब है जहन्नमी होंगे, दुनिया इधर की उधर हो जाए जहन्नमी ज़रूर होंगे, और ये मतलब है अल्लाह की बात सच्ची होने का। और इस पर कई लोग फिर सवाल करते हैं कि भाई जब अल्लाह ने पहले से ही जहन्नम बना दी है, जब अल्लाह ने पहले से ही कुछ लोगों को जहन्नमी लिख दिया है, तो फिर उनका क्या कसूर है? भाई अल्लाह ने इख्तियार दिया है, अब अल्लाह ने मजबूर नहीं किया किसी को ईमान लाने पर, कुफर करने पर मजबूर अल्लाह ने किसी को नहीं किया। शैतान को क्या अल्लाह ने मजबूर किया कि शैतान अल्लाह के नाफरमानी कर? अल्लाह ने मजबूर नहीं किया, शैतान ने खुद ये सरकशी इख्तियार की। फिरौन को, नमरूद को अल्लाह ने मजबूर किया। अल्लाह हम में से भी किसी को ना ईमान लाने पर मजबूर करते हैं, क्या हम में से कोई ईमान लाने पर मजबूर है? कोई मजबूर नहीं है। जिस तरह हम में से कोई ईमान लाने पर मजबूर नहीं है, हम में से, अल्लाह माफ़ करे, इंसानों में से जो कुफर करते हैं और अल्लाह के नाफरमानी करते हैं, वो उस पर कोई जबर नहीं है किसी पर। आप बताइए, नमाज का वक्त है, हमारी नमाज होने वाली है, आप नमाज अपनी मर्ज़ी से पढ़ेंगे, और जो नहीं पढ़ेगा वो अपनी मर्ज़ी से छोड़ेगा, तो जजा और सज़ा तो होगी। और अगर अल्लाह ये कह दें कि जो नमाज नहीं पढ़ता है, मैंने लिख दिया है कि वो नमाज नहीं पढ़ेगा, अल्लाह ने अपने इल्म से लिखा है। अब अगर अल्लाह ने लिख दिया है कि जो अल्लाह के दिए हुए इख्तियार के बाद ईमान नहीं लाएंगे, अल्लाह ने लिख दिया कि वो जहन्नमी है, और अल्लाह ने जहन्नम पहले बना दी अपने इल्म की बिना पर, और अल्लाह ने वहाँ कुफार के ठिकाने भी अल्लाह ने पहले से तय कर दिए हैं, तो ये तो अल्लाह का इल्म है। तो इस पर कभी हमें सवाल पैदा नहीं होने चाहिए। ये कैसा मसला है जो अक्सर पैदा होता रहता है? जी मिस नूरीन। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। उस्ताद, इसी इख्तियार के हवाले से सवाल है, जैसे कुछ लोग कहते हैं कि फला जो है ना जादू की वजह से बिल्कुल बेबस हो गया है, तो बार बार जहन में ये सवाल आता है कि जब अल्लाह ताला ने इम्तहानी इंसान के इख्तियार पे रखा है, तो कैसे जादू को इतना बेबस कर सकता है कि ना वो नमाज पढ़े और ना दूसरे फराइज अंजाम दे और बुराइयों में पड़ जाए, तो ये जरा समझ में नहीं आता कि ऐसे कैसे हो सकता है। देखिए, एक तरफ अल्लाह ने कुछ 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 अल्लाह के तशरीई उमूर है, शरी उमूर, उसमें अल्लाह ने इख्तियार दिया हुआ है, कुछ अल्लाह के तकवीनी उमूर हैं,
ये वही इरादा कौनी और इरादा शरिया की बहस आ जाएगी। कुछ तकवीनी उमूर हैं, ये ज़िंदगी मौत तकवीनी उमूर में से है, ये बीमारी और सेहत ये तकवीनी उमूर में से है। तो जब देखिए, जब किसी पर बीमारी आती है, ये जो हमें इख्तियार है शरी उमूर में है, हमारे सामने हिदायत आए हमने मानना है कि नहीं मानना, लेकिन ये बीमारी और सेहत में हमारे पास इख्तियार नहीं है, ये ज़िंदगी मौत में हमारे पास इख्तियार नहीं है। हमने मालदार के घर पैदा होना कि गरीब के घर पैदा होना, मुसलमान के घर पैदा होना, काफिर के घर पैदा होना, ये हमारे पास इख्तियार नहीं है, ये तकवीनी उमूर में से है। तो किसी को अल्लाह इतना बीमार कर दें कि वो बीमारी की वजह से वो नमाज ना पढ़ सके, और किसी को अल्लाह ये रूहानी किसी ऐसी बीमारी में मुबतला कर दे, ये जादू वगैरह, कि वो नमाज ना पढ़ सके, कोई ऐसी वजह, वो अगर ऐसी सूरत होगी तो वो उस बंदे पर, वो बंदा उतना मुकल्लफ भी नहीं होगा, मुकल्लफ वही होगा जो अपने इख्तियार से नमाज छोड़े। तो ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जादू से, बीमारी से, जादू के अलावा जो जिस्मानी बीमारियाँ हैं उनसे भी कई दफ़ा इंसान नमाज नहीं पढ़ सकता। तो ये तकवीनी उमूर हैं, जादू हो जाता है और इस किस्म की चीज़ें हो जाती हैं। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।